पहाड़ों के बीच बसे कैलाश पर्वत की ठंडी हवाओं में सन्नाटा था। बर्फ से ढकी चोटियों के बीच एक दिव्य आभा फैली हुई थी। वहां अपनी कुटी में माता पार्वती ध्यानमग्न बैठी थी। उनका सौंदर्य ऐसा था कि सृष्टि के सभी पुष्प उनके चेहरे की मुस्कान के आगे फीके पड़ जाते। उनकी आंखों में गहरा समंदर था, जो प्रेम और करुणा से भरा हुआ था। उनके केशों में जड़ी चमेली की माला से एक मधुर खुशबू फैल रही थी। उनकी एक ही चाह थी, भगवान शिव का ध्यान और प्रेम। माता पार्वती ने वर्षों तक कठिन तप किया था, ताकि वे महादेव को अपने हृदय में स्थान दे सकें। आज वही महादेव उनके साथ थे। उनका हृदय प्रेम और आनंद से भर गया। पार्वती, क्या सोच रही हो? तुम्हारी आंखों में एक अद्भुत चमक है। प्रभु, आपके साथ होने का यह क्षण मेरे लिए सृष्टि का सबसे बड़ा वरदान है। मैं सोच रही थी, कैसे आपकी तपस्या और वैराग्य के बीच में स्थान पा सकी। महादेव ने अपनी शांत दृष्टि से पार्वती की ओर देखा। उनके मुख पर एक गहरी संतुष्टि की झलक थी। वे जानते थे कि पार्वती का प्रेम निस्वार्थ और अटूट था। पार्वती, प्रेम कोई तर्क नहीं जानता। यह वह अग्नि है जो आत्मा को शुद्ध करती है। तुम्हारा प्रेम, तुम्हारी तपस्या ही वह शक्ति थी जिसने मेरे हृदय को बांध लिया। आपके बिना मेरा अस्तित्व अधूरा है। आपके प्रेम ने मुझे पूरा किया है। जैसे नदी सागर से मिलकर अपनी यात्रा का उद्देश्य पा लेती है। तभी चारों ओर एक मन प्रकाश फैल गया। देवता पुष्प वर्षा करने लगे। नारद मुनि वहां प्रकट हुए। उनकी वीणा से एक मधुर राग गूंज उठा। प्रणाम महादेव, प्रणाम माता पार्वती। आपका यह दिव्य मिलन संपूर्ण सृष्टि के लिए एक उदाहरण है कि सच्चा प्रेम हर कठिनाई को पार कर जाता है। महादेव ने मुस्कुराकर नारद मुनि की ओर देखा और बोले, नारद, प्रेम की महिमा अपरंपार है। यह वह शक्ति है जो तपस्वी को भी अपने वश में कर सकती है। पार्वती का प्रेम ही मेरी शक्ति है। प्रभु, आपका प्रेम मुझे हर बार नया जीवन देता है। आपकी दृष्टि में मैंने वह पाया है जो किसी भी साधना से नहीं मिल सकता, सच्चा आत्मिक सुख। पार्वती, तुम्हारा प्रेम और सुंदरता दोनों ही अद्वितीय हैं। तुमने यह दिखा दिया है कि प्रेम और समर्पण से कोई भी कठिनाई पार की जा सकती है। देवताओं ने फिर से पुष्प वर्षा की। पर्वतों की ऊंचाइयों में गूंजते इस प्रेमपूर्ण संवाद से संपूर्ण सृष्टि आनंदित हो उठी। वह क्षण इतना पवित्र था कि प्रकृति भी उस प्रेम को देख नतमस्तक हो गई।